नमस्कार मी अक्षदा महाराष्ट्र एक्सप्रेस टीव्ही न्यूज मध्ये आपले स्वागत सामाजिक सांस्कृतीचे क्षणिक गुन्हेगारी जिल्ह्यातील काही घडामोडी तर प्रथम पाहूया शहरातील महत्वाच्या घडामोडी सनातन धर्मामध्ये डीजे आणि असली नृत्याला परवानगी नाही विसर्जन यात्रेमध्ये दिसली संस्कृती आणि परंपरेची झलक सुदामा कुंज मध्ये साजरा झाला इको फ्रेंडली गणेशोत्सव गणेशोत्सवाच्या पर्यावरणाला हानी पोहोचू नये या उद्देशाने पिसवली येथील समितीचे संचालक भवन चौबे आणि डॉक्टर जे पी शुक्ला यांच्या निवासस्थानी मातीपासून बनवलेल्या इको फ्रेंडली गणेश मूर्तीची प्राणप्रतिष्ठापना करण्यात आली तसेच मूर्तीची सजावट देखील इको फ्रेंडली वस्तूंनी करण्यात आली होती सुदामा कुंज मध्ये दीड दिवसांसाठी गणेशजी विराजमान झाले होते गुरुवारी जी आय सी शाळेच्या प्रांगणात पाण्याने भरलेल्या ड्रममध्ये मूर्तीचे विसर्जन करण्यात आले यानंतर डॉक्टर शुक्ला यांनी गणपती बाप्पांकडे महाराष्ट्रातील शेतकऱ्यांच्या सुखसमृद्धीसाठी प्रार्थना केली त्याचबरोबर त्यांनी पुढे सांगितले की सनातन हिंदू धर्मामध्ये डी जे आणि अश्लील नृत्याला ना परवानगी नाही त्यामुळे धर्मांचे पालन करत पारंपरिक आणि सांस्कृतिक पद्धतीने गणेशजींना अंतिम निरोप देण्यात आला विसर्जनाच्या वेळी शाळकरी विद्यार्थिनी सांस्कृतिक वेशभूषेत दिसून आल्या चौबे शुक्ला परिवार ने गणपति बापा मौर्या पूछा वर्षी लवकर या अशा घोषणा से बापा दिला दिया कल्याण डोंबिवली महानगर पालिका के जो आदेश है कि इको फ्रेंडली मूर्ति लाई जाए और उनका विसर्जन भी सही ढंग से किया जाए क्योंकि आपने देखा है पी की मूर्तियां कितनी हानिकारक होती हैं तो उन सब बातों को ध्यान में रखकर हमने जो हमारी मूर्ति है टोटली इको फ्रेंडली पर्यावरण की जरूरत है और इसको हमने घर से लेके विद्यालय के प्रांगण में हर साल की परंपरा को हम निभाते हुए विद्यालय के प्रांगण में एक छोटा सा ड्रम को ही हमने कुछ तालाब बनाया है और उसमें हमने उसका विसर्जन किया विसर्जन के चार घंटे उपरांत हमारी जो मूर्ति है पूरी तरह पिघल जाती है और बचा हुआ जो उसका पानी है हम यहाँ के पेड़ पौधों में डालते हैं ताकि पेड़ पौधों को ताकत मिले इसमें भव्य बारिश में हमारे विद्यालय के बच्चे बहुत सारी जनता हमारे साथ विसर्जन में सहभागी हुई मैं सभी का धन्यवाद देता हूँ और देश में महाराष्ट्र में जो किसानों की नुकसान हुआ है इंद्रदेव से निवेदन करूँगा हे इंद्रदेव थोड़ी रहम कीजिए क्योंकि हमारे महाराष्ट्र के किसान पचहत्तर परसेंट किसान त्रस्त हैं और गणेश जी से निवेदन करूँगा आग्रह करूँगा उनके चरणों में प्रार्थना करूँगा मेरे किसानों को शक्ति प्रदान करें ऐसे कठिन समय से बाहर उबरने के लिए और देश को खुशहाली की तरफ ले जाने के लिए मैं सभी का धन्यवाद करता हूं जय हिंद जय भारत सर देखिए हमारा हिंदू सनातन धर्म डीजे की अनुमति बिल्कुल नहीं देता है अश्लील गाने की अनुमति बिल्कुल नहीं देता धर्म हमारा कहता है सांस्कृतिक वेशभूषा लोकमान्य टीर्थ ने, ने शुरुआत की हुई गणेशोत्सव का मकसद अलग था उनका मकसद था पूरे समाज के लोग सब जाति धर्म भाषा वर्ग के लोग एक साथ में इकट्ठा हो साथ में बैठे भाईचारा बने और उनका ये मकसद बिल्कुल नहीं था कि अश्लीलता परोसा जाए हमने आपको दिखाया हमारे विसर्जन में किस तरह बच्चे लेजिन के पथत पर ढोल ताशे की नज़ार पर महिलाएं सांस्कृतिक वेशभूषा में जहाँ कोई अश्लील गीत या ये सब मैं उसका खंडन करता हूँ लेकिन अब तो हमारा देश सुधर रहा है महाराष्ट्र की जनता भी सुधर रही है और मैं सबसे निवेदन करूँगा अश्लील चीजों से दूर तक दहेजी रखे और सांस्कृतिक सनातनी धर्म को आगे बढ़ाए तर या उद्देशातील महत्वाच्या ठळक घडामोडी अशाच काही घडामोडी पाहण्यासाठी आमच्या चॅनलला लाईक शेअर सबस्क्राईब करा आणि बेल बेलकॉन विसरू नका आमचे एकच ध्येय आम्ही तुमच्या सोबत तर पुन्हा भेटूया याच ठिकाणी याच वेळी तोपर्यंत धन्यवाद